सर्दी और खांसी का रामबाण उपचार। नंबर 1, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंदें नींबू के रस की डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 2, गर्म पानी। जितना हो सके गर्म पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। नंबर 3, हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध ज़ुकाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेज़ी से आराम पहुंचता है। नंबर 4, गर्म पानी और नमक के गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी ज़ुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। ये भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। नंबर 5, शहद और ब्रांडी। ब्रांडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफ़ी असर होगा। नंबर 6, मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। नंबर 7, आंवला। आंवले में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। नंबर 8, अदरक और तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। नंबर 9, अलसी। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं। इसका सेवन करें। ज़ुकाम और खांसी से आराम मिलेगा। नंबर 10, अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। नंबर 11, लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में ख़राब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। नंबर 12, गेहूं की भूसी की चाय। ज़ुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि ज़ुकाम आमतौर पे हल्का फुल्का ही होता है जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे भी कम समय के लिए रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ़ से निजात मिलेगी। नंबर 13, अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पिपली का पाउडर डालने से खांसी में आराम मिलता है। नंबर 14, काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। आराम मिलेगा। नंबर 15, गर्म पदार्थों का सेवन। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। नंबर 16, गाजर का जूस। सुनने में अटपटा लग सकता है लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, लेकिन बर्फ़ के साथ इसका सेवन ना करें। तो ये थे मौसमी सर्दी और खांसी से बचने के कुछ उपाय। उम्मीद है आपके काम आएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।